इस स्टोरी को जानने के बाद आई वॉज लाइक नेचर में कोई ग्लिच हो गया क्या। वंडर्स में यहाँ एक अजीब और डिस्टर्बिंग इंसिडेंस होता है। हर साल रेनी सीजन के टाइम आसमान से बूंदे नहीं तो फ्रॉक्स गिरते थे। लोगों के घर, सड़क, फील्ड, हर जगह छोटे छोटे फ्रॉक्स भर जाते। साइंटिस्ट का मानना यह है कि शायद से टोर्नेडो या फिर स्टॉर्म उन्हें वहाँ से उठा कर लाता। वहाँ के लोकल्स का मानना यह है कि एक कर्स है जो एनिसेंट प्रीस्ट के प्रेयर के बाद से ही ऐसा हो रहा है। रेन ऑफ फ्रॉग एक ऐसी नेचुरल मिस्ट्री जो साइंस भी पूरी तरीके से सॉल्व नहीं कर पा रही। आपका क्या ओपिनियन है इस स्टोरी को लेकर कमेंट में जरूर बताना और ऐसी डिस्टर्बिंग वीडियोस के लिए सब्सक्राइब टू दिस चैनल।